ये है हमारा एटम प्रीमियम का मॉडल बेसिकली। जो भी इंस्टॉलेशन करने पर स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पर हम बता देंगे आपको कौन सी वायर कहाँ पर लगेगी। अभी सिर्फ हमने इसको ऑन किया हुआ है। बेसिकली ट्यून आप कैसे कर सकते हो इसकी प्रॉपर हम एक वीडियो बना करके आपको अपलोड कर देंगे। सो लोगो देखो कितना ज़बरदस्त शाइन मार रहा है हमारा। एंड दिस लेट्स टॉक अबाउट वायरिंग। एक बारी वायरिंग में आपको क्लोजली दिखा दूँ लुक। तो ये हमारी प्योर कॉपर की वायरिंग विद थर्मल्स आपके आ जाएगी रिमोट वायर के साथ। ये हमारी आरसी लीड। थोड़ा क्लोज लुक मैं इसका दे दूँ, इसके बारे में डिस्क्रिप्शन में मैंने वीडियो में बता दिया है ऑलरेडी। सो ये इसकी हाइट है, कुछ इस टाइप से इसकी लुक है, तो इस टाइप से इसकी स्क्रूज हैं। ये बेस रेडिएटर है।